कहा कि विज्ञान हिंदू ऋषियों से पीछे है। विज्ञान ने आज जो खोजा है वो बहुत पहले ऋषियों ने खोज लिया था। ओम शाश्वत ध्वनि है। ओम ध्वनि ब्रह्मांड में हर जगह मौजूद है। नासा की ओर से जारी किए गए ब्लैक होल की आवाज में लोगों को ओम की ध्वनि सुनाई दे रही है।